क्या आप जानते हैं जब भी चलते हुए एसी पर इस तरह हाथ मारते हैं तो उससे धूल ही धूल निकलती है। कभी कभी तो एसी के कंप्रेसर में 1 किलो से भी ज्यादा धूल जमा हो जाती है। आखिर ये धूल कहाँ से आती है? और तो और जब एसी चलता है तो उससे बाल्टी भर भर के पानी निकलता है, बल्कि एसी में तो कूलर की तरह पानी भी नहीं डलता है। तो आखिर ये पानी कहाँ से आता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जब भी एसी चलता है तो उसमें लगी कोयल ठंडी होती है और जब हवा से टकराती है तो वो भी ठंडी होने लगती है। ऐसे में हवा में मौजूद नमी कोयल के चारों तरफ पानी के रूप में जमा होने लगती है। फिर धीरे धीरे पानी इकट्ठा होकर नली या पाइप से बाहर गिरने लगता है। ये पानी पीने लायक नहीं होता, लेकिन इसका इस्तेमाल पेड़ पौधों को देने के लिए किया जा सकता है। इसी तरह जब ऐसी हवा को अंदर खींचता है तो उसमें मौजूद धूल भी इसके साथ अंदर चली जाती है, जो इसमें लगी जालियों पर लगातार जमा होती रहती है।